नमस्कार, आप सभी का आपके YouTube चैनल जीवन सार्थक पर स्वागत है। खांसी है, जुकाम है, बुखार है, वायरल बुखार है, सांसों में बदबू आती है, मसूड़े सूजे हुए हैं, भूलने की शिकायत है, अल्जाइमर है, लीवर ठीक नहीं है, रक्त साफ नहीं है, ब्लोटिंग होता है, ब्लड गाढ़ा है, त्वचा सूखी है, दाग धब्बे फोड़ा फुंसी, चेहरे पर झुर्रियाँ हैं, चेहरा मुरझा सा गया है, कब्ज़ है, एसिडिटी है, तनाव है, चिंता है, हार्ट वीक है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, मांसपेशियां कमज़ोर हैं, ताकत नहीं है, खून का फ्लो अच्छा नहीं है, खून में ऑक्सीजन की कमी है, सांस लेने में तकलीफ़ आती है, फेफड़ों में वो ताकत नहीं है, सांस लेने में तकलीफ़ बनती है। इतनी सारी तकलीफ़ें लेते क्यों नहीं कुछ? आपके किचन में रखा हुआ है आयुर्वेद से भरपूर मसाला, जिसको आप और हम अच्छी तरह जानते हैं, हल्दी, टर्मरिक। वो सब पौष्टिक तत्व इसमें मौजूद हैं जो हमारे शरीर को और वह हमारे शरीर के अंगों को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है। ये हमारा स्वाद तो बढ़ाता ही है खाने पाने में, लेकिन साथ में स्वाद भी देता है और स्वास्थ्य का भी, हेल्थ का भी ध्यान रखता है। इसकी तासीर गर्म है, वात और कफ दोनों का शमन करता है। पित्त वालों को लिए मात्रा का ध्यान रखें, लेना तो है लेकिन मात्रा का ध्यान रखें। आपने कभी देखा होगा कि कभी चोट लग जाती है तो हम लोग क्या करते हैं, लोग बोलते हैं कि गुम चोरी से बोलते हैं। चोट तो लगती है, बाहर से नहीं लगती लेकिन अंदर से लगती है, तो हम क्या बोलते हैं, हल्दी वाला दूध पी लो। नहीं नहीं, हल्दी वाला नहीं, गोल्डन ड्रिंक। आजकल गोल्डन ड्रिंक चल रहा है ना, बाहर से पैटर्न होके आ गया है। अपनी तो जब तक बाहर से लेबल ना लग जाए, सर्टिफिकेट ना आ जाए, तब तक मानते नहीं हम कुछ। तो ये गोल्डन ड्रिंक आप ज़रूर लीजिए, जिसे हम हल्दी वाला दूध कहते हैं। सदियों से हम इस्तेमाल करते आ रहे हैं, हमारी परंपरा है ये। तो ये है आज की वीडियो हल्दी के ऊपर। हल्दी की और बहुत सी रेमेडी के साथ आपसे मिलते हैं शीघ्र। आप सबका स्वागत है।